us understand what is atmosphere. Atmosphere means a blanket of air surrounding the earth. जो हमारी air earth के अंदर जो air है, इसको हम breathe करते हैं, इसको हम atmosphere कहते हैं. So atmosphere has different layers. They are as, for example, troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere and exosphere. These are different layers of atmosphere. They range from different kilometers, like 0 to 18 kilometers, it is troposphere. 18 to 50 kilometers, it is stratosphere. 50 to 80 kilometers, it is mesosphere. And hundreds of kilometers, it is ionosphere and exosphere. This layer is also known as, I mean, combination of ionosphere and exosphere is also known as thermosphere. Now, talking about troposphere, we live in this layer, troposphere. In this layer, weather conditions also take place. Here, we have 78% of nitrogen, we have 21% of oxygen, and 0.03% of carbon dioxide and other gases. Now, talking about this troposphere, in troposphere, we living beings have polluted its troposphere and stratosphere by different means. And polluting this atmosphere is known as air pollution. Now, if we want to define air pollution, it means pollution of atmosphere by changing its chemical, physiochemical and biological parameters. That means we are changing different parameters which are set in atmosphere. So it can also be defined as addition of any foreign material that renders atmosphere harmful for living beings. Now, अगर हम कोई ऐसी चीज atmosphere में डालते हैं जिसकी वजह से atmosphere harmful हो जाती है living beings पे, तो उसको हम बोलते हैं air pollution. अब इस air pollution में there are different causes of air pollution, and some of the causes are as follows. For example, अगर हम बात करेंगे, this is an industry. Industry से smoke निकलता है. This smoke, it comes directly into atmosphere and causes air pollution. This smoke contains SO2, NO2, carbon monoxide, and they come directly in contact with atmosphere and cause atmospheric pollution, or also known as air pollution. Number second cause is use of more and more automobiles. We are using more and more automobiles. It's because of population explosion. For example, हर घर से सुबह मम्मी पापा और उनका बच्चा स्कूल निकलता है. They come with their own vehicles and pollute the atmosphere. ऐसे ऐसे करके आप देखिए कितने गाड़ियां निकलती हैं जिसकी वजह से atmospheric pollution होता है. Number third is deforestation. अगर हम बात करेंगे deforestation की, again I will come to the point of overpopulation. जितनी population बढ़ती है उससे हमें मकानों की जरूरत ज्यादा लगती है, और मकान की रहन सहन की जरूरत जब हमें लगती है, we go to these areas and cut the trees and we use those wood in our houses or we use the place for living. Number fourth cause is use of pesticides and insecticides. हम क्या करते हैं, pesticides और insecticides को इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से हम pests और insects को kill करते हैं जो हमारे crops को harm करते हैं, तो उसकी वजह से air pollution होता है, क्योंकि उनमें different chemicals होते हैं, these chemicals directly come into the atmosphere and cause atmospheric pollution. So these were some of the causes of atmospheric pollution. अब atmospheric pollution से क्या होता है? Atmospheric pollution से, for example, अगर हम बात करेंगे, atmosphere में अगर हमने change लाई, उससे global warming होगी. Now what is global warming? It is change in temperature. Temperature change होता है, its original temperature से 1-2 degree Celsius increase होता है temperature, जिसकी वजह से global warming होती है. Now this global warming is caused by greenhouse gases. What are greenhouse gases? These are the gases like sulfur dioxide, nitrogen dioxide, carbon monoxide, carbon dioxide, methane.
जो हमने इंडस्ट्री से ऑटोमोबाइल्स से या फॉसिल फ्यूल्स के जलाने से दिए है एटमॉस्फेयर में, जिसकी वजह से दे ट्रैप द सनलाइट, ये सनलाइट को ट्रैप करते हैं तो सनलाइट जो है वो वापस नहीं निकल सकती है अर्थ से, सो वो ट्रोपोस्फेयर पे रह जाती है जिसकी वजह से आपका टेम्परेचर राइज होता है. एग्जाम्पल इज लाइक दिस इज सन एंड दीज आर इंफ्रारेड रेज विच कम फ्रॉम सन टू अर्थ. एग्जाम्पल दिस इज अर्थ. अब जब ये अर्थ पे आ गई तो अर्थ से रेडिएट हो जाती है ये रेज, वापस जाएंगे स्पेस में. लेकिन यहां हमने SO2 और NO2 ऐसे ही कुछ ग्रीन हाउस गैस दी है जिसकी वजह से ट्रैप रहती है ट्रोपोस्फेयर में एंड दी कॉज ग्लोबल वार्मिंग. सो ये जो ग्लोबल वार्मिंग है इसकी वजह से इसके डिफरेंट कॉन्सिक्वेंसेस हैं. अब ग्लोबल वार्मिंग से क्या होता है, नंबर फर्स्ट देयर विल बी मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स. ये जो हमारे ग्लेशियर है, फॉर एग्जाम्पल दिस इज अ माउंटेन एंड देयर इज अ ग्लेशियर हियर प्रेजेंट, तो जब ग्लेशियर मेल्ट होगा तो पानी ज्यादा निकलेगा इससे. जब पानी निकलेगा ज्यादा इससे हमारा फॉर एग्जाम्पल इसे सी लेवल राइज होगा. जब सी लेवल राइज होगा तो फ्लड्स आएंगे. आई विल टॉक अबाउट 2014 फ्लड्स जो कश्मीर में आए. दैट वाज आल्सो वन ऑफ द कॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग. क्या यूट्रोफिकेशन दूसरा एक कॉज है एयर पोल्यूशन का, दैट इज यूट्रोफिकेशन. जब हम पेस्टिसाइड ज्यादा इस्तेमाल करेंगे, फर्टिलाइजर्स ज्यादा इस्तेमाल करेंगे, एयर पोल्यूशन होगी तो वहां से एसिड रेन होगा या वो केमिकल्स रेन आउट हो जाएंगे प्रेसिपिटेशन की वजह से हमारे वो वाटर बॉडीज में आएंगे. तो वाटर बॉडीज में आपका यूट्रोफिकेशन होगा. यूट्रोफिकेशन से जो वाटर बॉडी उसकी डेप्थ कम हो जाएगी. जब डेप्थ कम हो जाएगी तो आपके फ्लड्स आएंगे. इट्स द कॉज ऑफ 2014 फ्लड्स. सो और ग्लोबल वार्मिंग जो है, ग्लोबल वार्मिंग जितनी ज्यादा टेम्परेचर इंक्रीज होगा उतना एक ऑर्गेनिज्म का जीना एक एनवायरमेंट में मुश्किल होगा, तो उसको एडॉप्ट करने पड़ेगा उसके साथ. इसके बाद जो दूसरा कॉज है, ये सॉरी कॉन्सिक्वेंस है एयर पोल्यूशन का, दैट इज ओजोन लेयर डिप्लीशन. तो क्या होता है, जो हमारा एयर पोल्यूशन जब होता है तो एयर पोल्यूशन की वजह से हमारा ओजोन, ओजोन क्या है, ओजोन 25 किलोमीटर अर्थ से, फॉर एग्जाम्पल दिस इज अर्थ, अर्थ से 25 किलोमीटर पे आपका ओजोन होता है. इसकी मॉलिकुलर फॉर्मूला है O3. ये क्या करता है ओजोन, ये हमें सन की अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन से बचाता है, यूवी रेडिएशन. सन से जो यूवी रेडिएशन आती है इससे हमें ओजोन बचाता है. अगर ये ओजोन नहीं होता तो अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन अर्थ पे सीधे आ जाती, जिसकी वजह से स्किन कैंसर्स, इम्यून डिसऑर्डर्स या जेनेटिकल डिसऑर्डर्स होते हैं. तो क्या है, दिस इज द प्रोटेक्टिव लेयर जो हमें बचाता है ओजोन से, बचाता है हमें यूवी रेडिएशन से. Now, this ozone has been depleted. कैसे, हमने मोर एंड मोर क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स दिए जिसकी वजह से आपका ओजोन डिप्लीट हो गया. What is क्लोरोफ्लोरोकार्बन? It's a gas of coolant used in refrigerators, ACs and DOs. जो हम DOs इस्तेमाल करते हैं रोजमर्रा जिंदगी में, उसकी वजह से हमारा CFCL ज्यादा एटमोस्फेयर में जाता है या आपके रेफ्रिजरेटर्स में कूलेंट प्रेजेंट होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, वो जल्दी जाता है एटमोस्फेयर पे एंड इट कॉजेस ओजोन लेयर डिप्लीशन. हाउ कम, इट रिएक्ट्स विद O3 प्लस क्लोरीन गिव्स CLO प्लस O2 सॉरी. सो क्या होता है, ये जो ओजोन इसके मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है O3, ये रिएक्ट करता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFCL. जो आपका CFCL है इसका क्लोरीन पार्ट जो है ये एक्टिव होता है. ये क्लोरीन पार्ट क्या करता है, ओजोन को डेटोरेट करता है. ये क्या करता है, ओजोन से रिएक्ट करके CLO प्लस O2 बनाता है. अब ये CLO प्लस O2 गिव्स O प्लस O2, आपका क्लोरीन वापस निकलता है. क्यों, ये जो क्लोरीन है ये कैटेलिस्ट एक्ट करता है, ये ओजोन को ब्रेक करता है इंटू नेसेंट ऑक्सीजन एंड मॉलिकुलर ऑक्सीजन. खुद ये बाहर निकलता है, एक क्लोरीन मॉलिक्यूल 10,000 to 15,000 ऐसे ही ओजोन मॉलिक्यूल्स को डिप्लीट कर सकता है. सो ये कैटलिस्ट है, ये रिएक्शन से बाहर निकला, ओजोन को ब्रेक किया. अब क्या होता है, ये O प्लस O2 इन प्रेजेंस ऑफ यूवी रेडिएशंस वापस O3 बनाता है. अब आप बोलोगे सर अगर ये वापस O3 बनाता है देन व्हाट इज द फन, इसका फन क्या है ये ओजोन डिप्लीट होने का. तो इसका ये है कि रेट ऑफ फॉर्मेशन इज लेस देन रेट ऑफ
depletion. Rate of depletion ज्यादा होती है और rate of formation बहुत कम होता है. So this is ozone layer depletion. अगर ozone layer depletion हो गई, अगर ये ozone deplete हो गया तो आपका UV radiations नीचे आएंगी, वो skin cancer कर सकती है या immune disorders हो सकते हैं उससे. अगर immune disorder होंगे उसकी वजह से आपके genetical disorders भी हो सकते हैं. उसके बाद नंबर थर्ड एयर पोल्यूशन से तीसरा कॉज क्या होता है. एयर पोल्यूशन की वजह से जब हम डिफॉरेस्टेशन की उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग भी हो गई, उसकी वजह से ओजोन लेयर डिप्लीशन भी हो गया. नंबर थर्ड इज एसिड रेन. एसिड रेन क्या है? अब SO2 NO2 हमने दिए एटमोस्फेयर में, तो SO2 और NO2 जब एटमोस्फेयर में गए तो ये एटमोस्फेयर में रिएक्ट करते हैं. आपको पता है प्रेसिपिटेशन होती है, रेन होती रहती है. नो व्हाट इज एसिड रेन? एसिड रेन जो है ये डिफरेंट है रेन से. एसिड रेन क्या होता है? ये वाटर रिएक्ट करता है SO2 से और ये फॉर्म करता है H2SO4, या उसके बाद आपका वाटर अगेन रिएक्ट करता है विथ NO2, ये फॉर्म करता है H2NO3. ये नाइट्रिक एसिड या सल्फ्यूरिक एसिड बनाता है जिसकी वजह से आपका जो है एसिड रेन फॉर्म होता है. अब एसिड रेन का पीएच होता है बिलो 5.6. सो ये एसिड रेन अगेन इट कॉज मार्बल कैंसर. मेनली ये मार्बल कैंसर करता है, या फॉर एग्जाम्पल दिस इज अ वाइट मार्बल, इस पे ब्लैक पैच बन जाते हैं. एग्जाम्पल इज ताजमहल. तो ताजमहल में आप लोगों ने देखा होगा वहां वो ब्लैक स्पॉट्स बने हैं. दैट्स ऑल बिकॉज ऑफ एसिड रेन. एसिड रेन हुआ अगेन आपकी एयर पोल्यूशन की वजह से. या नेक्रोसिस इन प्लांट्स. व्हाट इज नेक्रोसिस? इट इज ब्लैक स्पॉटिंग ऑफ लीव्स. ब्लैक स्पॉट्स लीव्स पे बढ़ जाते हैं जिसकी वजह से आपका, अगर ब्लैक स्पॉट्स पड़ गए लीव्स पे तो उसकी वजह से आपका फोटोसिंथेसिस रेट कम हो जाएगी. जब फोटोसिंथेसिस रेट कम हो जाएगी तो रेट ऑफ ग्रोथ कम हो जाएगी प्लांट में. सो ये कुछ कॉन्सिक्वेंसेस एयर पोल्यूशन. अब हम मिटिगेट कैसे करेंगे, एयर पोल्यूशन को हम खत्म कैसे करेंगे? हम क्या करेंगे? यूज ऑफ फिल्टर्स इन इंडस्ट्रीज. अगर ये इंडस्ट्रीज है, इनकी चुमनीज में हमने फिल्टर्स लगाए, फॉर एग्जाम्पल इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, साइक्लोन सेपरेटर हम लगा सकते हैं, या हम उसके अलावा ग्रेविटी सर्किंग चैम्बर्स लगा सकते हैं जिसकी वजह से आपका एयर पोल्यूशन कम होगा. या इसके अलावा ऑटोमोबाइल्स जो है हमारे, ऑटोमोबाइल्स में हम क्या करते हैं, ऑटोमोबाइल्स में हम ESPs अगेन या ग्रेविटी सर्किंग चैम्बर्स लगा सकते हैं, फिल्टर्स लगा सकते हैं जिसकी वजह से आपके हाइड्रोकार्बन्स कम निकलेंगे. जब हाइड्रोकार्बन्स कम निकलेंगे उसकी वजह से एयर पोल्यूशन आपका कम होगा. या जो मैंने डिफॉरेस्टेशन की बात की, डिफॉरेस्टेशन का रिवर्स होगा एफॉरेस्टेशन. सो व्हेन वी विल इंक्रीज द नंबर ऑफ ट्रीज इंक्रीज हो जाएगी तो उसकी वजह से अगेन जो आपका एयर पोल्यूशन था वो कम हो जाएगा. या फॉसिल फ्यूल्स की वजह के बजाय हम CNG इस्तेमाल करेंगे. सो व्हाट इज CNG? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस. अगर हम कंप्रेस्ड नेचुरल गैस इस्तेमाल करते हैं उसकी वजह से पोल्यूशन कम होता है एज कम्पेयर टू फॉसिल फ्यूल्स. सो एयर पोल्यूशन का मैंने आपका दिया. सो व्हाट इज एयर पोल्यूशन? इन नटशेल्स, एडिशन ऑफ एनी फॉरेन मटेरियल, एडिशन ऑफ एनी फॉरेन सब्सटेंस इन एयर दैट रेंडर्स एटमॉस्फेयर हार्मफुल फॉर लिविंग बींग्स. सो इनमें से जो फॉरेन मटेरियल्स जो हमने डाले, लाइक क्लोरोफिल और कार्बन, लाइक SO2 और NO2, इनकी वजह से आप लोगों ने देखा कि एयर कैसे पोल्यूट होता है. नाउ कम टू सेकंड टॉपिक, दैट्स दिस नॉइज पोल्यूशन. व्हाट इज दिस नॉइज पोल्यूशन? आप लोगों को पता है कि हम लोग इंडस्ट्रीज इस्तेमाल करते हैं या गाड़ियां इस्तेमाल करते हैं, इससे साउंड प्रोड्यूस होता है. अगर ये साउंड above 80 decibel होगा, साउंड above 80 decibels इज नोन एज नॉइज. अगर साउंड above 80 decibel प्रोड्यूस होगा इट्स नॉइज एंड इट कॉज नॉइज पोल्यूशन. सो अगर हम डिफाइन करेंगे नॉइज पोल्यूशन को, नॉइज पोल्यूशन को हम डिफाइन कर सकते हैं अनवॉन्टेड साउंड और साउंड above 80 decibels. अब इसके भी डिफरेंट कॉजेस हैं. इट्स लाइक साउंड फ्रॉम इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्री साउंड प्रोड्यूस होगा. साउंड फ्रॉम ऑटोमोबाइल्स, ऑटोमोबाइल से साउंड प्रोड्यूस होता है. या लाउड स्पीकर जो हम इस्तेमाल करते हैं, लाउड स्पीकर की वजह से भी आपका नॉइज पोल्यूशन होता है. इसके अलावा अगर हम रेजिडेंशियल एरियाज की बात करें, अगर हम रेजिडेंशियल एरिया में देखेंगे वहां क्राउड ज्यादा बनी होती है, वहां क्राउड ज्यादा फैली होती है, उसके वजह से रेजिडेंशियल एरिया में कम्पैक्ट लोग बैठे रहते हैं. कम्पैक्ट आप देखोगे मकान एक दूसरे के साथ होते हैं तो उसकी वजह से भी आपका नॉइज पोल्यूशन हो सकता है. सो दिस वर सम ऑफ द कॉज ऑफ नॉइज पोल्यूशन. अब नॉइज पोल्यूशन की वजह से क्या होता है? इसकी वजह से यह इंसान डेफ हो सकता है सीधे, उसका जो कान की सुनने की ताकत है वो कम हो जाएगी. या नंबर सेकंड, आपके जो प्लांट्स है, प्लांट
कि जो लीव्स है ये फिल ब्लूम नहीं कर सकते, नीडल लाइक रह जाते हैं। या नंबर थर्ड अगर हम बात करेंगे जो इसकी वजह से एंगरनेस प्रोड्यूस होती है, या जो आर्टरीज है आपके या वेन से ये कंट्रैक्ट होती है, सिकुड़ जाती है, या हार्ट रेट आपका बढ़ सकता है, आपका बीपी भी बढ़ सकता है जितना ज्यादा शोर होगा। सो इस नॉइस पोल्यूशन को हम मिटिगेट कैसे करेंगे, कम कैसे करेंगे? नंबर फर्स्ट जो इंडस्ट्री है इस पर ल्यूब्रिकेशन इस्तेमाल करेंगे। जितनी ज्यादा ल्यूब्रिकेशन होगी उतना साउंड कम प्रोड्यूस होगा। जब साउंड कम प्रोड्यूस होगा तो कॉमन सेंस नॉइज आपकी कम प्रोड्यूस होगी। या ऑटोमोबाइल्स में हम कार कूलिंग करेंगे, या हम हाईवेज को ऐसे साइड में रखेंगे जो अवे होगा फ्रॉम रेजिडेंशियल एरियाज, और लाउड स्पीकर्स का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे या कम करेंगे, और हम क्रैकर्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे, जिसकी वजह से आपका नॉइज पोल्यूशन जो है कम होगा। सो नटशेल अगर हम दोनों टॉपिक्स को लेंगे, नॉइज पोल्यूशन एंड पोल्यूशन की बात अगर हम करेंगे, पोल्यूशन होता है बिकॉज ऑफ पोलूटेंट। नो साउंड, व्हाट इज पोलूटेंट? पोलूटेंट इज अ सब्सटेंस दैट कॉज पोल्यूशन। जब तक पोलूटेंट नहीं होगा तब तक पोल्यूशन नहीं होगी। सो पोलूटेंट इट्स ऑफ थ्री फॉर्म्स। पोलूटेंट थ्री फॉर्म्स का होता है, दैट सॉलिड लिक्विड एंड गैस। या ये सॉलिड फॉर्म का होगा, या ये लिक्विड फॉर्म का होगा, या गैस फॉर्म का होगा। या अगर हम दूसरी बात करेंगे, जो जो आपके पोलूटेंट है, पोलूटेंट ऑफ इधर प्राइमरी और सेकेंडरी। अब प्राइमरी पोल्यूटेंट क्या होता है? प्राइमरी पोल्यूटेंट होता है जो फॉर एग्जाम्पल SO2 NO2 हमारी इंडस्ट्री से निकला, इसने वाटर के साथ रिएक्ट किया और सल्फ्यूरिक एसिड बनाया। सो इसने जब ये एटमोसफेयर में गया तो पहले ही इसने पोल्यूशन कॉज किया। सेकेंडरी पोल्यूटेंट जो है उसके लिए हमें कैटलिस्ट जरूरत पड़ता है, तो वो पहली पोल्यूशन नहीं करता है। एग्जाम्पल इज पैरोक्सी एस्टाइल नाइट्रेट, जो आपका स्मॉग फॉर्म करता है। ये क्या करता है? पैन जो है आपका, जिससे सेकेंडरी पोल्यूटेंट, ये तब तक आपकी पोल्यूशन नहीं करेगा जब तक इसके साथ कोई कैटलिस्ट रिएक्ट नहीं करेगा, एंड इट विल फॉर्म स्मॉग। जो आज का आपका टॉपिक था एयर पोल्यूशन एंड नॉइज पोल्यूशन, दिस इज सम नटशेल जो मैंने आप लोगों को दिया। इंशाल्लाह अगले चैप्टर में हम और पढ़ेंगे अबाउट पोल्यूशन।